हेलो गाइस, आज हम बताएंगे आपको केक बनाने। ये है सारा सामान केक के लिए। चॉकलेट, इनो पाउडर, ये है बिस्किट। दो तरीके के, एक चॉकलेट बिस्किट है और एक पार्ले-जी बिस्किट है। ये है चॉकलेट बिस्किट में से जो चॉकलेट निकली थी वो हमने निकाल के रखी है इसमें। और ये है पिसी हुई चीनी और ये 1 गिलास दूध। ये है बटर और हम इसको ग्राइंड करेंगे मिक्सी में। हम इन सारे बिस्किट्स को इस ग्राइंडर में डाल देंगे। और ये देखिए ग्राइंड हो चुकी है। देख सकते हैं और इसमें से जो भी कुछ रह जाते हैं बिस्किट तो उसको निकाल देना है, जो नहीं पिस पाते। इसमें ये पिसी हुई चीनी ऐड करनी है। ये हमने 4 चम्मच चीनी ऐड कर दी है। इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। हमने सारी चीनी ऐड करके मिक्स कर रहे हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और ये हमारा दूध, ये हमने दूध ऐड किया है। थोड़ा थोड़ा दूध डालिए और पहले मिक्स कीजिए, तो फिर डालिए। ज़्यादा पतला नहीं हो। इसको मिक्स करना है अच्छे से। एंड देन इसमें इनो ऐड करना है। ये हमने इनो ऐड कर दिया। इसमें थोड़ा सा इनो डालेंगे हम, ज़्यादा क्वांटिटी में इनो नहीं डालना है, कम से कम आधा इनो। इसको मिक्स करना है, अच्छे से मिक्स करना है। इसको कम से कम 5 मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये है बटर पेपर, ये होममेड बटर पेपर है। इसी में हम ये सारा नमक ऐड कर लिया अपन ने। इसमें नमक डाल दिया है कुकर में। और ये हमने कुकर में कर दिया है। और ये देख सकते हैं आप 15 मिनट बाद हमने हटा दिया है। और हम एक बार नाइफ से चेक कर लेते हैं। ये बिल्कुल स्टिकी नहीं है, सॉफ्ट बना है। तक इसको ठंडा होने देंगे। ये हमने बाहर निकाल लिया है। अब इसको रख दीजिए अब 10 मिनट तक ठंडा होने के लिए। ये हमने पूरी मेल्ट डाल दी चॉकलेट इसके ऊपर। फ्रूट एंड नट्स की थी इसलिए ये ऐसी दिख रही है। अगर आपके पास प्लेन अवेलेबल है तो आप प्लेन भी डाल सकते हैं। और ये तैयार है हमारा केक। हमने इसके ऊपर चॉकलेट लगा दी है, डेयरी मिल्क।